तो गाइस लड़की है तो बहुत मेहनती, देखते हैं क्या करती है। वैसे तो काफ़ी रियलिस्टिक वीडियो बनाती है ये, और काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है इसकी वीडियो। जो कि जंगल में जाके फंसे रह जाते हैं या फिर किसी भी कारणवश रह जाते हैं, तो उनके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है, क्योंकि ये जगह जगह जंगलों में जाके एक्सप्लोर करके आपको वहाँ पे सर्वाइव करने के तरीके बताती है, और वो भी बिना किसी इक्विपमेंट के। तो वो सारी चीज़ें जो है आपको सिखाती है। जंगल में आप अगर कहीं फंसे रह जाते हैं तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगी। इसलिए आप पूरी वीडियो देखें और स्टेप बाय स्टेप वो सारी चीज़ें देख लें जो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरतमंद साबित होने वाली है।